हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अमित के इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज हम एक सीलिंग फैन सही करेंगे। देख सकते हैं आप, ये ऊषा का सीलिंग फैन है फ्रेंड्स, और ये बंद हो चुका है। दोस्तों, किस प्रकार से करते हैं हम, बहुत ईजी तरीके से घर पे ही। तो उसे खोल लेते हैं इन पेचों को और कर लेते हैं फैन ठीक। तो सबसे पहले इन 3 पेचों को खोलेंगे दोस्तों। इन पेचों को हम रख लेते हैं यहाँ। अच्छी तरीके से करना है दोस्तों, देख सकते हैं। ये ऊषा का पंखा काफ़ी अच्छी स्पीड देता है फ्रेंड्स। तो इसे ठीक कर लेते हैं सिंपली हम। तो पहले से खोल लेते हैं हम, यहाँ से इस पेचकस की मदद से पेचकस को लगाकर इसे खोल लेते हैं दोस्तों, इस तरीके से। देख सकते हो आप, इसका 2 पार्ट है फ्रेंड्स। इन पार्टों को अलग अलग कर लेते हैं दोस्तों। थोड़ा अगर नहीं खोले तो आप पेचकस की मदद से खोल सकते हो इसे, कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों देख सकते हो आप, हम इसे खोल लिया है। इसे रख लेते हैं हम साइड से इस वाले टुकड़े को। देख सकते हैं दोस्तों, इसकी कॉइल यहाँ तक है, सब सारी कॉइलें ठीक लग रही हैं फ्रेंड्स। तो ये बंद क्यों है, तो इसे खोलते हैं और देखते हैं फ्रेंड्स। इसे आगे से खोलते हैं। सबसे पहले इसका घेरा निकाल लेते हैं, ये रोटर। और अब इस आर्मेचर को भी निकालेंगे फ्रेंड्स। तो कंडेंसर को निकाल लेते हैं और यहाँ से ये हटा लेते हैं तार, और इस चीज को भी खोल लेते हैं फ्रेंड्स यहाँ से, देख सकते हो आप। उसके बाद निकालते हैं आर्मेचर को और मल्टीमीटर से चेक करा के दिखाते हैं फ्रेंड्स, कौन सी कॉइल चल रही, कौन सी प्राइमरी सेकेंडरी, दोनों चेक करा के दिखाएंगे दोस्तों। तो हमने ये निकाल लिया सिंपली। अब हम इसका ये निकालेंगे फ्रेंड्स आर्मेचर। जैसे ठोक लेते हैं, हल्का हल्का ठोक लिया है हमने। उससे पहले दोस्तों, ये तार हमें निकाल कर ऊपर करना पड़ेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड, इन तारों को हम कर लेते हैं कट, क्योंकि ये तार मुझे लगता है जले हुए होंगे। तो इन्हें हम कर लेते हैं कट, न्यू तार लगाएंगे फ्रेंड्स। देख सकते हो आप, हमने तारों को कट कर लिया है। अब इसे आर्मेचर को हम निकाल लेते हैं दोस्तों, हल्का सा ठोक कर हथौड़े की मदद से। तो ये बाहर आ जाएगा फ्रेंड्स। जो इस वाले पार्ट को भी रख लेते हैं इधर हम, और दिखाते हैं आर्मेचर आपको। तो देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ से कुछ तार जले हुए हैं, तो हम इनके नए कनेक्शन करके दिखाएंगे दोस्तों। तो फ्रेंड्स, हमें कनेक्शन करने के लिए इसमें एक ब्लैक और रेड तार चाहिए फ्रेंड्स, रेड ब्लैक तार चाहिए। और इन तारों को हम 4 टुकड़ों में बांटेंगे फ्रेंड्स, यानी कि 2 ब्लैक और 2 रेड। वैसे सिंपली कट करके रख लेते हैं। तो कनेक्शन करके भी दिखाएंगे दोस्तों आपको। और ये हमने कर लिया है कट सिंपली, और इसे रख लेते हैं। इन तारों को हम इसमें लगाएंगे दोस्तों। तो वीडियो को थोड़ा पास से दिखाते हैं दोस्तों, ताकि अच्छी तरीके से समझ में आए वीडियो। तो फ्रेंड, इन स्लिपों को हम निकाल लेते हैं यहाँ से, और देख सकते हो दोस्तों जो जली हुई हैं, तो इन्हें कर लेते हैं हम अलग। और इसके कनेक्ट कंटिन्यूटी रेंज पे मीटर से चेक कराएंगे दोस्तों। तो दिखाते हैं फ्रेंड्स। तो प्रॉप को लगा के दिखा देते हैं दोस्तों। ये देखो, कंटिन्यूटी रेंज में हमारा रीडिंग भी शो हो रही है और मीटर भी बीप दे रहा है फ्रेंड्स। तो ऐसी सेकेंडरी चेक कर लेते हैं दोस्तों, इसी तरीके से इन दोनों वायरों में कनेक्ट करके फ्रेंड्स मीटर की प्रॉप को। देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये भी हमारी ठीक है। अब हम इन 4 तारों को आपस में छील के अमेट लेते हैं फ्रेंड्स, और यहाँ से निकालेंगे दोस्तों, ऊपर से निकाल कर, और यहाँ से निकालना है फ्रेंड्स। तो निकाल लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों दिखाते हैं आपको वायर डाल के, देखते हैं फ्रेंड्स। इस तरीके से हम निकाल लेते हैं वायर, और ये हमारी यहाँ आ चुकी दोस्तों। तो उसे हम चिमटी की मदद से निकाल लेते हैं और खींच लेते हैं फ्रेंड्स, बाहर को निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, हमने चिमटी की मदद से इन तारों को निकाल लिया है बाहर। थोड़ा और बाहर खींच के निकाल लेते हैं फ्रेंड्स, जिससे आराम से हम कनेक्शन कर सकें इन तारों के। और फिर इनमें स्लिप चढ़ाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों, ये हमारे वायर निकल के आ चुके हैं फ्रेंड्स, और इन तारों को कर लेते हैं हम अलग। तो जो रेड वाली है वो हम लगाएंगे प्राइमरी में, सेकेंडरी में लगाएंगे ब्लैक। इस तरीके से दिखाते हैं फ्रेंड्स, इस तरीके से लगाना है फ्रेंड। इन स्लिप के 4 टुकड़े काट लेते हैं हम, और 4 टुकड़ों को लगा लेंगे वायर में। तो काट लेते हैं फ्रेंड, दिखाते हैं। काट लेते हैं हम 4 टुकड़े छोटे छोटे सिंपली, और फिर इन टुकड़ों को लगा लेते हैं दोस्तों। एक बराबर से काट लेते हैं 4 टुकड़ों को, वायर में लगा लेते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड, ये हमारे स्लिप के 4 टुकड़े, और 4 टुकड़ों को इन वायरों में लगा लेते हैं फ्रेंड, इस तरीके से। देख सकते हैं आप, लगा लेते हैं हम।
इन चारों टुकड़ों को तारों में फ्रेंड। तो दोस्तों चारों तारों में हमने स्लिप के टुकड़े चढ़ा लिए हैं फ्रेंड्स। अब हम इनके कनेक्शन करके दिखाते हैं सिंपली, और शोल्डर आयरन की मदद से शोल्ड करेंगे, देख सकते हैं दोस्तों आप। तो फ्रेंड इन तारों को हम कस लेते हैं कनेक्शन वायर में, समेट लेते हैं फ्रेंड, उसके बाद शोल्ड करेंगे बहुत अच्छी तरीके से, देख सकते हो। अभी तो मैं सेकेंडरी के लगा रहा हूँ फ्रेंड्स, सेकेंडरी वालों के लगा रहा हूँ। तो ये हमारा लग चुका है और सेकेंडरी के लग चुके हैं फ्रेंड। अब इसे हम शोल्ड करेंगे और ऐसे ही प्राइमरी के कस लेते हैं फ्रेंड्स। तो एक वायर प्राइमरी का ये आ गया और दूसरा टूट गया है फ्रेंड्स, तो सही बताएंगे किस तरीके से लगाना है, तो देख सकते हो दोस्तों। इसे भी शोल्ड कर लेंगे हम बहुत अच्छी तरीके से फ्रेंड। तो एक हमारा ये हो गया, एक ये हो गया, और ये प्राइमरी का एक ये तार है। तो हम यहाँ स्क्रैच करके इस वाली कॉइल पे स्क्रैच करके यहाँ शोल्ड करेंगे दोस्तों, दिखा देते हैं आपको। तो फ्रेंड इन सब वायरों पे हम पेस्ट लगा के कर लेते हैं शोल्ड, दिखाते हैं आपको। देखो फ्रेंड्स यहाँ पर पेस्ट लगा के इसे बढ़िया करके शोल्ड कर लेना है दोस्तों, बहुत ही अच्छी तरीके से मजबूती शोल्ड करना है फ्रेंड। शोल्डर आयरन की मदद से कर लेते हैं हम इसे शोल्ड। दोस्तों कर लेते हैं इन चारों तारों को शोल्ड, देखते हैं आप। शोल्डर आयरन से हम कर लेते हैं शोल्ड इन तारों को बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्तों, जिससे ये तार बिल्कुल ओके रहेंगे दोस्तों, देखते हैं। तो काफ़ी बढ़िया तरीके से लगा लिए हमने तारों को और शोल्ड भी कर लिया है फ्रेंड। अब इन्हें हम बांध लेते हैं किसी भी चीज़ से, धागे से या किसी चीज़ से, आप टाई ग्रिप से ही बांध सकते हो दोस्तों। तो यहाँ हम बांध लेते हैं किसी चीज़ से इन तारों को। तो दोस्तों इन तारों को हम बांध लेते हैं पतली वाली स्लिप की मदद से, तो इन्हें बांध लेते हैं फ्रेंड बहुत अच्छी तरीके से, देख सकते हो दोस्तों। हमने गांठ लगा ली दोस्तों, सिंपली से कर लेते हैं हम काटी से कट, और अब इसे फिट कर लेते हैं पंखे में फिट दोस्तों। तो हमारा ये स्टार्टर ठीक हो चुका है फ्रेंड, देख सकते हैं आप। तो अब इसे चेक भी कराएंगे फ्रेंड लगा के पंखे में। और दोस्तों हमारे बेरिंग ये नए हैं, तो हम इसमें हम कुछ ऑयल वगैरह नहीं डालेंगे, ना ही ग्रीस लगाएंगे फ्रेंड। तो इसे फिट करके दिखाते हैं दोस्तों। अगर आपके बेरिंग थोड़े टाइट हैं या साफ़ नहीं है तो फ्रेंड्स आप इसमें ऑयल या ग्रीस लगा सकते हो फ्रेंड्स, साफ़ करके। दोस्तों कर लेते हैं फिट पंखे को हम, देख सकते हो आप। इन चारों तारों को निकाल लेते हैं यहाँ से हम इस तरीके से, देख सकते हो दोस्तों। इन चारों तारों को निकाल के इस ढक्कन को बैठा लेंगे ऊपर वाले हिस्से को दोस्तों, इस तरीके से, देख सकते हो फ्रेंड्स आप। ये हिस्सा आ चुका है हमारा, थोड़ा ठोकना ही पड़ेगा हमें, ठोक लेते हैं दोस्तों हथौड़े की मदद से। तो दोस्तों हल्की चोट मार के उठा लेते हैं हम। तो दोस्तों हमने ठोक कर इसे बैठा लिया है हथौड़े की मदद से, और अब हम इस नीचे वाले पार्ट को लगा के दिखाते हैं दोस्तों। तो फ्रेंड लगा लेते हैं हम इस नीचे वाले पार्ट को। तो ये हमारा नीचे वाला पार्ट आ गया फ्रेंड। तो हम इन पेंचों का वो देख के लगाना है फिर आपको फ्रेंड, इस तरीके से, इससे हम कस सकें बहुत ही बढ़िया तरीके से फ्रेंड। तो हमारे सेंटर देख के लगाना है और इन तीनों पोचों को लगा लेते हैं फ्रेंड। हमारे 3 पेच बढ़िया करके कसेंगे फ्रेंड, देख सकते हो आप। और कसने के बाद इसमें कंडेंसर लगा के हम चेक करा के दिखाते हैं दोस्तों। और दोस्तों साथ साथ हल्की सी चोट मार रहे थे इस पंखे पे चारों तरफ, और कस लेते हैं पेचों। दोस्तों देख सकते हो हमने काफ़ी मजबूत हिस्से से कस लिया है फ्रेंड, घूमने भी लगा है। अब इसे सिंपली इन तारों को यहाँ से निकाल के हम चेक कराते हैं। इस पेचकस की रॉड की मदद से इन तारों को निकाल लेते हैं फ्रेंड, दिखाते हैं आपको हम। तो चारों तारों को निकाल लेते हैं पेचकस की रॉड की मदद से। हमने चारों वायर निकाल लिए हैं इसके, और हम इसके लगाएंगे कंडेंसर की कैप और कनेक्शन करके दिखाएंगे दोस्तों आप। तो दोस्तों इस कंडेंसर की कैप को लगा लेते हैं हम सिंपली इस तरीके से, देख सकते हो आप। और लगा लेते हैं फ्रेंड। उसके बाद कंडेंसर के कनेक्शन करके दिखाएंगे फ्रेंड। तो कस लेते हैं हम इसे
काफ़ी मजबूती से कस लिया हमने दोस्तों से। अब कंडेंसर लगाएंगे दोस्तों। तो ये कंडेंसर ख़राब है हमारा, इसके जगह हम दूसरा लगाते हैं न्यू कंडेंसर। तो दोस्तों इस कंडेंसर को हम लगा लेते हैं यहाँ, इसे टेप या टाई से रोक लेते हैं फ्रेंड। तो हम टेप से रोकेंगे इसे। तो फ्रेंड रोक लेते हैं टेप से हम कंडेंसर को, इससे इसमें लगा रहे निकले ना फ्रेंड जल्दी। हमने टेप से रोक लिया बहुत ही अच्छी तरीके से। अब इसके कनेक्शन बताते हैं फ्रेंड। तो सबसे पहले हम एक रेड ब्लैक आपस में कॉमन कर लेते हैं दोस्तों। देख सकते हैं आप रेड ब्लैक, जो हमारा एक फेस या न्यूट्रल किसी पे भी लगा सकते हैं दोस्तों। तो ये रेड ब्लैक हो गया हमारा, और एक रेड ब्लैक हम कंडेंसर में लगाएंगे दोस्तों इस तरीके से। तो फ्रेंड ध्यान रखना हमारा सीधा पंखा रेड पे चलना चाहिए फ्रेंड। तो लगा लेते हैं सीरीज में और दिखाते हैं आपको। फ्रेंड हमने इसे हाथ में उठा लिया है और अब इसे लगा के दिखाते हैं दोस्तों सीरीज कनेक्शन में। इसे लगा लेते हैं सिंपली और चेक करते हैं दोस्तों इस पंखे को। तो दोस्तों देख सकते हो ये हमारा पंखा चल चुका है फ्रेंड। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।